Assalamu alaikum students, how are you and how are you spending your time at home? I don't know whether you are taking my lectures at home or not, but I am giving you my lectures in a very fullest sense that you people must arrive the thematic sense of each and everything. In my previous lectures, I told you about the poem of William Wordsworth. In my few starting lectures, I told you about William Blake's poems, The Sea Crows, and the another one poem. Now I am going to tell you about William Wordsworth's poem. Students, in my class, which were conducting on campus, I told you about William Wordsworth, that William Wordsworth and Coleridge have been considered as the founder of romantic and literary movements. मैंने आपको बताया था. And they both have written their lyrical ballads. इन दोनों ने क्या लिखी थी? Lyrical ballads. Now, I am talking about the poem of William Wordsworth, which has been called as VR7. Now, I will be telling to you that what does this title mean? आप लोगों के जहन में कुछ आता है कि इस टाइटल का क्या मतलब होता है VR7? When I will be telling you about the summary of this poem, then you people will be know that how what is the meaning of title of this poem VR7. First of all, I will be going to tell you about the manner of this poem. This poem is four stanzas poem, means it has been analyzed in the form of a stanza, and in each stanza there are four lines, except the last stanza, in which we have observed five lines. Now coming to the tone of this poem, the tone of this poem is sad and tragic. Why? I will be telling you this in the summary of the poem. Now, this poem is in ballad form. I don't know whether you people know the forms of poetry or not, but I told it to the students of MA English that there are different forms of poetry. जैसे कि हो गया बैलेट, ओड, एपिक, ठीक है, एटसेट्रा. बट दिस पोइम इज रिटन इन द फॉर्म ऑफ बैलेट. व्हाई? बिकॉज इट हैज बीन पब्लिश्ड, दिस पोइम हैज बीन पब्लिश्ड इन लिरिकल बैलेट्स. एंड बैलेट इज द फॉर्म ऑफ पोएट्री. व्हाट डज इट मीन? इट मीन्स दैट यू आर गोइंग टू टेल अ स्टोरी about someone in a lyrical form. You are going to tell about a story in a lyrical form. ठीक हो गया? अब इसमें हम lyrics भी observe करेंगे. What is the setting of the poem? The setting of the poem is rural. यानी the poem has been set in the rural area. The poet has been talking about the rural area. ठीक है? Why? We will be talking about it in themes. First, I will be going to tell you about the summary of the poem. This poem is between the two persons, as this poem is in the form of narration. It is in the form of dialogue. Dialogue between two persons. The two person speaker and the little girl. This dialogue is between the speaker and the little girl. The speaker is actually addressing a story of a girl. Or in actual reality, he is talking to that girl to whom he questioned about his
फैमिली. अब मैं क्या होता है इसमें, द स्पीकर मेट विद अ गर्ल इन अ रूरल एरिया. द गर्ल बिलोंग्स टू द रूरल एरिया एंड शी यूज टू लिव इन अ लिटल कॉटेज, छोटे से घर में रहती है. एंड द स्पीकर टोल्ड अबाउट द फिजिकल डिस्क्रिप्शन ऑफ दैट गर्ल. फिजिकल डिस्क्रिप्शन में ये क्या बताता है, दैट द गर्ल्स हेयर वर कर्ली, दे वर ब्राउन एंड शी वॉज ड्रेस्ड क्लैडली, शी हैज अ रफ ड्रेसिंग बट हर आईज वर क्लियर एंड शी वॉज मच ब्यूटिफुल. हर आईज वर क्लियर एंड शी वॉज मच ब्यूटिफुल. तो शी वॉज अ गर्ल ऑफ द रूरल एरिया हु वॉज ड्रेसिंग इन अ वेरी रफ वे बट शी वॉज ब्यूटिफुल, हर आईज वर क्लियर. वाई वी विल बी कमिंग टू नो इन द नेक्स्ट लाइन्स. देन द पोएट इंक्वायर्ड फ्रॉम द गर्ल द टेल मी अबाउट योर फैमिली, हाउ मच सिबलिंग्स यू आर. द गर्ल आंसर दैट वी आर सेवन. That we are seven means she told that I have six siblings and with me we are seven. Then the speaker asked from her, then tell me about your siblings, where they are. She told that two of our siblings are living in a town while the two of the siblings are living at sea, while the two of the siblings have been dead. ठीक हो गया. जब वो ये सुनता है that the two of the siblings have been dead, he inquired from the girl again and he said that if your two siblings have been dead and you are saying that they have been buried in that churchyard, then how are you saying that you all on total, that your total siblings are seven? But again, she said and she denied from the fact. And she said that we are seven. Hum seven hai. To mere do behan bhai mar chuke hain, lekin phir bhi main kahungi hum seven hai. Even usse author kehta hai ki agar aapke do behan bhai mar chuke to ab aap paanch ho gaye hain. You are not seven now. She said that, why? I used to play with my those two siblings which have been dead. मैं उनके साथ खेलती हूँ. I used to sing songs. I used to knit my handkerchief, and I used to play even with them by sitting at their graves. I used to eat my supper daily with them, and I just sit near their graves on daily basis. So, the speaker said again to her, okay, if you are sitting with your siblings and you are saying that your sister died out of pain, then it means she is not with you. You just realize that reality that she is in heaven. वो मर चुकी है और वो जन्नत में जा चुके हैं दोनों. लेकिन वो ये बात नहीं मानती. And at the end, what the speaker calls that I am throwing my words. What does this phrase mean? I'm wasting my words on her. Because that little girl do not know about the subject of death. She is again and again resisting that they are seven and his two siblings are not dead. ठीक है, ये सारी बात हो गई. आखिर में फिर भी किस पे आके फिफ्थ लाइन खत्म होती है, ने वी आर सेवन. बिकॉज द गर्ल डिनाइड फ्रॉम द फैक्ट दैट दे हैव बीन डेड. अब मैंने आप लोगों को समरी बता दी है कि स्पीकर और एक छोटी गर्ल के दरमियान ये बात होती है और वो रूरल एरिया से बिलोंग करती है एंड वो कहती है कि हम सात बहन भाई हैं, लेकिन उसके जो दो बहन भाई हैं वो मर चुके होते हैं, लेकिन वो ये बात मानने के लिए तैयार नहीं होती. ठीक है, उसके बाद अब हम इसके जाते हैं थीम्स के ऊपर. इनके थीम्स में हमें क्या पता चलता है. नाउ व्हाट इज द थीम ऑफ दिस पोएम. The theme of this poem is simplicity. Simplicity कहते हैं सादगी को.
Why is it so simple? Because the word has, the speaker has used the words, the simple girl, a little cottage. These words are symbolizing the simplicity of this poem. Because this girl is innocent, and in the very first stanza, the speaker said that how a little girl will know about the subject of death. वो ये जानता भी था कि एक छोटी बच्ची है वो कैसे डेथ के बारे में जान सकती है. तो ये क्या है, ये इनोसेंस है उस बच्ची की. दिस इज व्हाट वी कॉल द इनोसेंस ऑफ दैट गर्ल बिकॉज हर टू सिबलिंग्स हैव बीन डेड बट शी इज गोइंग टू प्ले विद देम. दिस इज द इनोसेंस ऑफ दैट गर्ल. ठीक है, उसके बाद हम जाते हैं रूरल और अर्बन लाइफ की तरफ. मैंने आज में बताया था कि द सब्जेक्ट ऑफ रोमांटिसिज्म इज दैट वी हैव टू टॉक अबाउट नेचर. We have to talk about our love for the nature. हमने नेचर के बारे में बात करनी है. और ये जो रूरल लाइफ है ना कहीं नेचर को इंडिकेट करती है. आप लोग कभी विलेज लाइफ में गए हो या आपको जाने का मौका मिला हो तो आप लोगों ने देखा होगा वहाँ पे नेचुरल ब्यूटी बहुत होती है एज कम्पेयर टू आवर सिटीज. ऐसी ही बात है ना, इन आवर सिटीज देर इज अर्बनाइजेशन. We people have to go for our jobs. We people have to work, and that's why what we are doing, we are going for deforestation. We are cutting the forests for building or for constructing our universities, our schools, our colleges. Natural beauty ko to hum khatam karte ja rahe hain. To ye kya hai, isne rural life ko indicate kiya hai. Is rural life mein isne simplicity ko show kiya hai. कि जो लोग देहातों में रहते हैं वो सादा होते हैं बजाय हम लोगों के. द पीपल वो आर लिविंग इन द सिटी आई थिंक वी आर मच क्लेवर पीपल. द पीपल वो आर लिविंग इन द सिटी बिकॉज आई एम फर्स्ट टेलिंग यू अबाउट माई सेल्फ. आई एम डूइंग माई जॉब. आई हैव टू डू माई जॉब. आई हैव माई मच वर्क्स. आई डोंट हैव टाइम फॉर द लिविंग पीपल. सो हाउ कैन आई थिंक अबाउट द डेड वंस. जब मेरे पास जिंदा लोगों के लिए टाइम नहीं है तो मैं मरे हुए लोगों के बारे में क्या सोचूंगी. लेकिन ये इतने सिंपल लोग होते हैं, इन्हें पैसे की, इन चीजों की इतनी समझ नहीं आती. इनकी लाइफ में बड़ी खामोशी, पीस, ब्यूटी होती है जिसकी वजह से इनकी लाइफ सिंपल होती है. और फिर यहीं पे हम जाएं तो दूसरा जो ये थीम मिलता है हमें, स्पिरिचुअल लव का मिलता है. व्हाट वी कॉल इट अ स्पिरिचुअल लव. देयर इज अ फिजिकल लव एंड अ स्पिरिचुअल लव. देयर आर टू टाइप्स ऑफ लव इन आवर वर्ल्ड, द फिजिकल लव एंड द स्पिरिचुअल लव. In a physical love, this is just a worldly player. ठीक है, but what is spiritual love? It is the love of souls. जब आपका कोई प्यारा मर जाता है ना और आप उसे भुला नहीं पाते और आपको लगता है कि वो हमारे साथ है अभी तक, तो इसे कहते हैं it is the love of souls. It is not a physical love. ये physical love नहीं है. जो physical love होता है ना उसके अंदर कोई मर भी जाए तो हम पे कोई फर्क नहीं पड़ता. लेकिन वो क्या करती है, वो अपने बहन भाइयों को नहीं बुलाती. एंड द मेमोरीज ऑफ हिज सिबलिंग्स हैव बीन रिटेन्ड इन हर माइंड एंड शी यूज्ड टू प्ले विद देम. इवन शी यूज्ड टू टेक अ लंच विद देम. व्हाट दिस वर्ड्स हैव बीन सिंबलाइजिंग, इट्स सिंबलाइजिंग दैट दिस इज अ स्पिरिचुअल लव व्हिच शी हैज बीन टॉकिंग अबाउट. फिर जाते हैं सब्जेक्ट ऑफ डेथ पे. देयर इज अ सब्जेक्ट ऑफ डेथ इन दिस पोएम. इस पोएम में डेथ के बारे में बात की गई है. अब ये थोड़ा सा सस्पिशन की तरफ जाता भी है टोन, और थोड़ी ट्रेजिक की तरफ भी जाता है कि उसके दोनों बहन भाई जो हैं वो मर जाते हैं. द गर्ल यूज टू से दीज लाइंस, व्हेन माय सिस्टर वाज मच इल एंड शी वाज मोनिंग. वो जो है करा रही थी और फिर जो है उसकी जान निकल गई. देखिए उसने एक्सेप्ट कर लिया था इस चीज को दैट शी हैज बीन डेड, बट शी यूज टू लिव विद देम. वो इस चीज को स्पिरिचुअल लव कंसीडर कर रहे थे. डेथ का जो एक इन्होंने सिंबल दिया है वो इन्होंने क्लियरली बताया है कि इट हैज बीन एक्सेप्टेड. इसे एक्सेप्ट कर लिया गया है एंड इट हैज बीन कॉल्ड एज द मोर्टल लाइफ दैट आफ्टर डेथ यू पीपल विल लीव अ मोर्टल लाइफ जो कभी खत्म नहीं होती. तो इस सब्जेक्ट ऑफ डेथ से आपके हमें पता चलता है दैट द पोएट इज एक्चुअली टॉकिंग अबाउट द सब्जेक्ट ऑफ डेथ एंड विद इन दिस सब्जेक्ट वी हैव कम अक्रॉस अ मल्टीपल थीम्स. नाउ स्टूडेंट्स, व्हेन आई विल बी गिविंग अबाउट द इंटरप्रिटेशन ऑफ थीम्स, यू कैन इंटरप्रेट इट बाय मल्टीपल वेज.
I have given you these multiple themes: simplicity, innocence, rural, urban life, spiritual love, death. You can interpret it by your own way. You can take out multiple meanings from it by digging it into its depth. Now, I am going to tell you about the rhetorical devices which have been used in this poem. Now, we are going to talk about the literary devices. The literary devices, what does it mean? I told you in my very first lecture, which I have given you online, about symbolism and imagery in the Sikros. Now, I'm going to tell you about these literary devices in this poem. What are the literary devices? In the construction of everything, you can combine different small elements in order to form a full shape of anything. Like if you are going to form a poem, you can have to follow the structure, the manner of that poem, that how to write a poem. In the same way, there are different genres in literature like novel, drama, and you people have to imply the characteristics of that very genre according to it. In poetry, we have to apply that these literary devices in our poem. Now, I am going to tell you the definition of these literary devices in order to tell you in a more clear way. Now, what is assonance? Assonance is the repetition of vowel sounds in the same line. Now, what is vowel? A-E-I-O-U. जब एक ही लाइन के अंदर इन साउंड्स की रिपीटेशन आती है तो इसे हम क्या कहते हैं? एसोनेंस कहते हैं. फॉर एग्जाम्पल, नाउ ओपन योर टेक्स्ट एंड सी दैट वेयर इज द एसोनेंस प्रेजेंट इन दिस पोइम. फॉर एग्जाम्पल, देयर इज द लाइन आई टेक माय लिटिल फॉरेनर. आई, दिस वर्ड आई इज फ्रॉम वॉवल्स आई, ओके. एंड इन द नेक्स्ट लाइन इट्स रेड, बट दे आर डेड. Those two are dead. This E is dead, dead. The E used in dead is exemplifying the use of assonance because E and I both are vowels. Now coming to alliteration. You can find multiple examples from this poem. I have given you just these two examples in order to make you understand completely about this thing. Now we are going to read about alliteration. Alliteration is actually the repetition of consonant sounds. Consonant, आपको पता है, everything which is not vowel is can be considered as consonant. हर वो alphabet जो के vowel नहीं होगा, उसे हम क्या कहेंगे? Consonant कहेंगे. अब ये vowel के alphabets A, E, I, O, U को निकाल दें तो जो और alphabets होते हैं उन्हें हम क्या कहते हैं? Consonant कहते हैं. अब the sound of y, y is considered as consonant. अब yet you are seven, I pray you tell. अब ये देखिए y, y, ये pray, ठीक है. ये देखिए इसका कितना ज्यादा repetition आ रहा है, इसे कहते हैं alliteration. अब इसमें देखें second example ले ले, graves are green. Graves are green में ये g आ रहा है double times. तो it's, what does it mean? It's एलिट्रेशन. तो ये क्या है? ये एलिट्रेशन हो गई है. यहां पर जो ये वाई का यूज आ रहा है, ये क्या है? ये भी एलिट्रेशन है बिकॉज दीज आर कॉन्सोनेंट्स. ये कॉन्सोनेंट्स हैं. उसके बाद हम बात करते हैं इमेजरी पे. व्हाट इज इमेजरी? इमेजरी इज अ लिटरेरी डिवाइस विच इन्वॉल्व्स ऑल ऑफ आवर फाइव सेंसेस. जो हमारे पांचों के पांचों सेंसेस को इन्वॉल्व कर दे, उसे हम क्या कहते हैं? इमेजरी कहते हैं. अब यहां पर इस पोएम में हमें मिली है विजुअल इमेजरी, ऑडिटरी इमेजरी. विजुअल इमेजरी जो वी कैन सी थ्रू आवर आईज, ऑडिटरी इमेजरी वी कैन सेंसेस थ्रू आवर ईयर्स, जो हमें ईयर्स में आवाज आए, ठीक है. अब विजुअल इमेजरी क्या है? देयर स्पिरिट्स आर इन हेवन. अब ये एब्स्ट्रैक्ट इमेजरी है, ठीक है, जो हमें नजर नहीं आ रहा, लेकिन अब हमारे जहन के अंदर एक इमेजरी बन गई है कि देयर स्पिरिट्स, द टू सिबलिंग्स हु हैव बीन डेड नाउ, देयर स्पिरिट्स आर इन हेवन, ठीक है.
देयर ग्रेव्स आर ग्रीन ले ले. ग्रेव्स आर ग्रीन क्या है, ये एग्जाम्पलीफाई कर रहा है विजुअल इमेजरी को. ठीक हो गया. और जब वो कहती है कि व्हेन माय सिस्टर वाज इन पेन शी वाज मोनिंग, व्हाट इज दैट मोनिंग, वो करहा रही थी, इट इज ऑडिटरी इमेजरी. अब आप चले जाएं रेटरिकल डिवाइड क्वेश्चंस पे. व्हाट आर रेटरिकल क्वेश्चंस? रेटरिकल क्वेश्चंस आर एक्चुअली द क्वेश्चंस व्हिच हैव बीन आस्क्ड टू गिव अ रिस्पॉन्स. मतलब सवाल बराए सवाल आप ये कहते हैं कि इस तरह का रेटरिकल क्वेश्चंस. उर्दू में तो मैं शायद इतना अच्छा ना समझा सकूं, इंग्लिश में आपको बताती हूं कि दीज आर द क्वेश्चंस व्हिच यू हैव आस्क्ड नॉट टू फॉर हैविंग एन आंसर बट टू गिव एन आंसर. क्या है कि आप क्वेश्चंस पूछते हैं और फिर खुद ही आप आंसर उसका दे देते हैं. अब स्टार्ट में इसने रेटरिकल क्वेश्चन पूछा है राइटर ने, व्हाट शुड इट नो ऑफ डेथ. बिल्कुल स्टार्ट के स्टेंसा में है कि ये आप क्या जानेगी, ये क्या जानती है छोटी बच्ची डेथ के बारे में. अब डेथ के बारे में वो क्या जानती है, नीचे आके उसने खुद ही उसके सवालात का खुद ही जवाब दे दिए. ठीक हो गया. अब देखिए यहाँ कोई और बंदा तो नहीं आया ना इस चीज का जवाब देने के लिए, ये जवाब उसने खुद ही दे दिया. अब आ जाए सिंबलिज्म पे. व्हाट डज सिंबलिज्म मींस? You all are well aware about symbolism. What is symbolism? That with the help of symbols, you are going to convey your message. ठीक हो गया. अब symbolism में ये क्या है? Simple girl, little cottage girl, इस तरह के मुख्तलिफ किस्म के हैं जो words use हुए हैं, which are identifying the innocence, the simplicity of that girl, or the simplicity of the रूरल एरिया और द रूरल वर्ल्ड. मैंने आपको अभी थीम में भी बता दिया, सिंप्लिसिटी, इनोसेंस, रूरल लाइफ. ठीक है. उसके बाद आए मेटाफर पे. यू पीपल आर वेल अवेयर द डिफरेंस बिटवीन द सिमिली एंड द मेटाफर. व्हेन एवर वी आर गोइंग टू यूज द सिमिली वी हैव टू यूज एस फॉर एस, एस एस. ठीक है. ये जब हम एस का वर्ड यूज करते हैं ये सिमिली में होता है, हम एग्जैक्टली किसी चीज से मिलाते हैं. और यहां पर जब हम मेटाफर में आते हैं तो ये भी एक तरह का कंपैरिजन है. जैसे अब है ग्रेव्स आर ग्रीन. ठीक है. व्हाट डज इट सिंबलाइजेस यू, ये कैसा मेटाफर है? इसका मतलब ये है, शी सेड दैट देयर ग्रेव्स आर ग्रीन. इसका मतलब ये है कि उसे ऐसा लगता था कि उसके बहन भाई अभी तक क्या हैं, दे आर स्टिल अलाइव विद हर. ठीक है. कोई चीज कब ग्रीन होती है, कोई चीज कब ग्रीन होती है? जब न्यू जो प्लांट्स होते हैं वो जर्मिनेट होते हैं या न्यू सीड्स बनती हैं, वो जो है अप्रैल और मई के मंथ में हम देखते हैं हर तरफ जो है फ्लावर्स होते हैं, ट्रीज होती हैं, वो कब होती हैं? वो ग्रीन, वो एक न्यू लाइफ. ये एक जो है लाइफ को सिंबलाइज करते हैं. ठीक हो गया. तो ये मेटाफर है. उसके बाद यूफेमिज्म. व्हाट इज यूफेमिज्म? यूफेमिज्म इज दैट यू आर गोइंग टू टेल अबाउट द हार्श रियलिटी ऑफ लाइफ इन अ वेरी पोलाइट वे, इन अ वेरी लीनियंट एंड सॉफ्ट वे, दैट इट मस्ट नॉट क्रिएट अ हार्ड इम्पैक्ट ऑन योर माइंड. लाइक वो कहते हैं एंड देन शी वेंट अवे. अब ये वर्ड देखें, इसकी बजाय ये भी तो एंड देन शी पास्ट. अब ये जो पास्ट का वर्ड है एंड देन शी डाइड. अब ये जो वर्ड्स हैं ये हार्ड है, ये सॉफ्ट नहीं है. लेकिन वो कहते हैं देन शी वेंट अवे, ये सॉफ्ट है. इससे फिर क्या होता है, ये इसे हम कहते हैं यूफेमिज्म. एंड यूफेमिज्म हैज ब्रॉडली यूज्ड इन दिस पॉइंट. नाउ स्टूडेंट्स, आई हैव डिलीवर्ड यू अ लेक्चर ऑन दिस पोएम ऑफ वी आर सेवन एंड आई टोल्ड यू अबाउट द मैनर ऑफ दिस पोएम, समरी, थीम्स एंड लिटरेरी डिवाइसेस व्हिच हैव बीन यूज्ड इन दिस पोएम. एंड hope so you are understanding it well, but please you have to go through this text first and then you must know about my lecture, that what I have taught you. And thank you so much for listening to me. Allah Hafiz.